इतिहास में कई अनोखे जानवर हमेशा के लिए विलुप्त हो गए। आज हम ऐसे 5 जानवरों के बारे में जानेंगे जो हाल ही में गायब हुए। बरमूडा में 2014 में भेट उल्लू अचानक गायब हो गया। इसका कारण अज्ञात है, पर शायद वहां के पेड़ों के खत्म होने या नए शिकारी जानवरों के आगमन का असर था। ताइवान का फॉर्मोसन तेंदुआ अत्यधिक वनों की कटाई के कारण 2013 में हमेशा के लिए खो गया। केप वर्डे द्वीपों पर केप जायंट स्किंक का शिकार भोजन और स्किंक ऑयल के लिए किया गया, जिससे यह प्रजाति विलुप्त हो गई। इक्वाडोर का पिंटा आइलैंड कछुआ अत्यधिक शिकार के कारण विलुप्त हो गया। अब इसकी कोई निशानी नहीं बची। जापानी नदी ऊद बिलाव 2012 में विलुप्त हो गई। शिकार, प्रदूषण और मानव विकास ने इसे हमेशा के लिए गायब कर दिया।